हेलो गाइस, मेरा नाम है प्रशांत और आप देख रहे हो टेक्नो प्रशांत यूट्यूब चैनल। तो गाइस, आज के इस वीडियो में आपके मोबाइल में आवाज ना आए तो कैसे अपने मोबाइल की सेटिंग से ठीक करते। ओके, आज के इस वीडियो में आपको वही सिखाने वाला हूँ। मैंने एक वीडियो डाली थी, उसमें भाई ने एक कमेंट की थी कि भाई मेरे मोबाइल में आवाज नहीं आ रही है, प्लीज इसका कोई सोल्यूशन लेके आओ। तो आज के इस वीडियो में मैं उस भाई के लिए एक तो वीडियो बना रहा हूँ और आपके लिए भी वीडियो जरूरी है, क्योंकि भाई समझ लो कि आपके मोबाइल में आवाज नहीं आ रही है तो पहले रिपेयर करने मत जाना। ओके, ये कुछ सेटिंग कर लेना अपने मोबाइल में तो आवाज आ सकती है। ओके, तो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करता हूँ और मैं सेटिंग आपको सिखाता हूँ। मैं आपको पहले इसमें आवाज आपको सुना के दिखाता हूँ, जैसे कि आप यहाँ पे आवाज सुन सकते हो। अभी एकदम में गाइज देखो फुल आ रही है आवाज, लेकिन गाइज मेरे मोबाइल में कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन फिर भी मैं आपको सिखाऊंगा। ठीक है, मैंने कितना सर्च किया था, आपको भाई पहले आपकी डिस्प्ले में आपकी जो स्क्रीन है उसमें आपको आ जाना है और आपको जैसे ही आपको जो सेटिंग का आपको ऐप आपको मिल जाएगा, आपको बस यहाँ पे चले जाना है। गाइस, जब जैसे यहाँ पे जाओगे तो आपको यहाँ पे नीचे जाना है और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा साउंड वाइब्रेशन करके, तो आपको बस यहाँ पे क्लिक कर देना है। गाइस, जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो समझ लो कि आपका वॉल्यूम का जो मीडिया का वॉल्यूम हो कम हो तो, या फिर रिंग का वॉल्यूम, नोटिफिकेशन का वॉल्यूम, अलार्म वॉल्यूम कोई भी कम हो तो उसे पहले फुल कर लेना। ठीक है, और आपको यहाँ पे देखो ये सेटिंग को ऑन रखना है। ओके, फिर ये मैंने पहले से सेटिंग ऑन रखी है और ये सब सेटिंग को भी आपको ऑन रखना है। क्या फिर आप इसे इसका जो है ना स्क्रीनशॉट भी आप ले सकते हो। ठीक है, और इतना करने के बाद आपको बस बैक होके आपके मोबाइल के देखो सब है ना, आप इसे डिलीट कर निकाल देना। ठीक है, और आपको अपना मोबाइल को करना है रिस्टार्ट, पावर ऑफ मत करना, रिस्टार्ट करना है। आप गए जैसे आप रिस्टार्ट करोगे यहाँ पे, हो गया, आपको रिस्टार्ट कर दिखाता हूँ। जैसे कि आप देख सकते हो मेरा मोबाइल यहाँ पे रिस्टार्ट हो रहा है, जैसे कि मेरा मोबाइल देख सकते हैं यहाँ पे ऑन हो चुका है। तो भाई इसे बस ऑन करना आके आपको, जैसे कि मैं मेरा मोबाइल ऑन कर देता हूँ यहाँ पे। तो गाइस देखो मेरा मोबाइल यहाँ पे ऑन हो चुका है और यहाँ पे कुछ ऐसा जो है प्रोसेसिंग कर रहा है। ओके गाइस, जैसे प्रोसेसिंग हो फिर आपको वहाँ पे आपकी आवाज को चेक करना है कि भाई आवाज अच्छे आ रही है नहीं आ रही है, और समझ लो कि आवाज ना आए तो भाई आप मोबाइल को रिपेयर कराओ, वरना भाई कोई भी आप यूट्यूब पे कोई भी वीडियो देखोगे उससे आपके मोबाइल की आवाज ठीक नहीं होने वाली है। ठीक है, तो मैंने जो सेटिंग की उससे आपकी आवाज ठीक हो गई तो हो गई, वरना नहीं होगी। ओके, तो गाइस ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करना, सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के लिए, बाय बाय।